आगामी सण उत्सव बकरी ईदच्या पार्श्वभूमीवर अमरावती जिल्ह्यातील खोलापूर पोलीस स्टेशनमध्ये मध्ये महत्त्वपूर्ण आढावा बैठक नुकतीच पार पडली या बैठकीत मौलवी शांतता समितीचे सदस्य आणि तंटामुक्ती समितीचे पदाधिकारी सहभागी झाले होते यांचा उद्देश सण काळात कायदा आणि सुव्यवस्था राखणे हा होता यही बातें सब हमने उस दिन भी दोहराई अगर किसी के किसी का कोई किसी की कोई तकलीफ हो रही है कोई भी दूसरे जाति भाग या कोई इस तकलीफ दे रहा है तो आप यहाँ पे आके हमको रिपोर्ट कर सकते हैं बराबर की हम उस पर एकदम से एक्शन लेंगे नहीं।, नहीं कितना चाहिए उसके लिए हमने वो जो अपना ग्राम पंचायत की जो ये है अपने सरपंच उनको बुलाया था उस उनको पता कि गाँव के बाहर जैसे से दो तो गड्ढे जो है बड़े बड़े वो करने हैं उन्होंने बोला कि की छह तारीख को मतलब कल या शाम को पूरे गड्ढे कर देंगे जो भी निकलेगा दो तो तीन दिन में वो पूरा वहां पे जाके तफना देंगे उसके ऊपर फिर वो मिट्टी डाल देंगे ठीक तो है क्योंकि कैसे है ना कि अपने वजह से अगर किसी धर्म या किसी जाति को प्रॉब्लम हो सकता है बहुत ही शांतिपूर्ण से रहा है आज तक मतलब आज तक कभी भी किसी भी तरह का ये डेवलपमेंट नहीं लगा है बरोबर के अभी भी नहीं लगना चाहिए ये हमारी अपेक्षा अगर ऐसे कुछ हुआ किसी ने अगर कंप्लेंट की तो मजबूरन फिर मुझे कागज़ चलाना पड़ेगा ये नहीं होना चाहिए है कि नहीं? उसके बाद में जो भी कुर्बानी का जो है तो बच्चों के लिए बच्चों के हाथ में अगर देते हैं तो वो नहीं दिया, दिया जाना चाहिए बच्चों के हाथ में ना दे कि अगर बच्चों के पीछे अगर कोई कुत्ता लगा बच्चा भाग गया गिर गया उसके हाथ से जो भी है पन्नी वगैरह टूट गई टूट गई वहीं पर वो मास्क पड़ जाएगा जाएगा रास्ते दा जाएगा। से आने जाने वालों को दिक्कत हो जाएगी इसलिए ये बात नहीं करनी है अगर एक कुर्बानी का जो भी अपन मिलवाट करते हैं तो बड़ों के हाथों से ही ना कि बच्चों के हाथों से है ना अभी देखिए आप समाज के पूरे प्रतिष्ठित लोग हैं बर न आपको यहाँ पे इसलिए बुलाया है कि जैसे समाज में जाके आप हर मोहल्ले में या फिर आपकी मस्जिद में जो भी है अपना बयान जो रहता है अभी कल का बयान बराबर शुक्रवार का बयान रहता है ना आ, वो बयान में आप ये बातें सब बयान कीजिए के पर या बैठकीदरम्यान ठाणेदार सुलभा राऊत यांनी सण शांततेत आणि सौदार्यपूर्ण वातावरणात साजरा करण्यासाठी आवश्यकता सूचना दिल्या कायदा व सुव्यवस्था अबाधित राखण्यावर भर देण्यात आला कोल्हापूर पोलीस स्टेशनने घेतलेल्या या पुढाकाराने बकरी ईदचा सण शांततेत पार पडण्यास मदत होईल अशी अपेक्षा आहे